जब कभी शाम को चिड़िया के बच्चे मिलते हैं तो वो बिना हिचकिचाए उन्हें निकल जाता है, लेकिन इस चिड़िया के अंडों को कोई चाकर भी कुछ नहीं कर पाता है, क्योंकि ये चिड़िया अपना घोंसला पेड़ की लटकती टहनियों पर लटकता हुआ बनाती है ताकि वहाँ पर कोई चाकर भी नहीं पहुँच पाए। लेकिन फिर भी अगर कोई सांप किसी तरह उस घोंसले तक पहुँच जाता है तो भी उसे घोंसले में अंडे नहीं मिलते हैं, क्योंकि घोंसला अंदर से खाली होता है, लेकिन सिवाय सिर्फ सांप के लिए, क्योंकि अंडे घोंसले में ही होते हैं मगर सांप को नहीं दिखते। और ऐसा इसलिए होता है कि घोंसले में जाने के लिए दो रास्ते होते हैं, जिससे कि दो अलग अलग कमरों में जाया जा सकता है, जहाँ चिड़िया एक कमरे को सांप को बेवकूफ बनाने के लिए रखती है, बट इसका रास्ता हमेशा के लिए खुला रहता है। वही दूसरा कमरा जिसका दरवाजा टिपा हुआ होता है, क्योंकि सांप को नहीं पता कि चिड़िया के घोंसले में एक सिगरेट कमरा भी होता है। लेकिन कभी हमारी गली के बच्चे अकेले रहे तो कमरे में कभी कभी